ये देखिए भाई इसके 6 अंडे। बच्चा मैंने इसका निकाल के हैंड फीड पे का एक प्यारा सा पेयर है हमारा, जिसने इस वाले बॉक्स में 6 अंडे दिए हैं। आ गए हम अपने भाई केज पे। ये हमारा केज है, इसके अंदर का ये नज़ारा है। आप देख सकते हैं सब अपनी अपनी जगहों पे बैठी हुई हैं और हम यही चाहते हैं ये बैठे रहें आराम से। ये देखिए नहाने के बाद ये देखिए कैसे अपने पंख सब ऐसे फुल। ये आके यहाँ पे लेट गया। और ये दूसरा वाला है, ये दोनों मिलते नहीं हैं, बहुत तेज़ भागते हैं। ये देखिए भाई ये हैं हमारे हंस। हंस के बच्चे हैं अभी ये। और ये देख सकते हैं आप, ये देखिए ये हमारे घर में अब एडजस्ट हो गए हैं। ये हंस के बच्चे हैं। और ये हैं हमारी 3 डक। एक जो बड़ा वाला है ये बहुत ही अटैकर है, ये हमारी बर्ड मार रहा है, इसलिए मैंने इसको दूसरे केज में बंद कर दिया।